छोटे से गांव में सफेदू नाम का एक कबूतर रहता था। हर सुबह वो आसमान में उछकर सबको खुश देखने की दुआ करता। एक दिन उसने देखा कि एक छोटा बच्चा रोने लगा क्योंकि उसकी पतंग पेड़ पर फंस गई थी। सफेदू ने तुरंत उड़ान भरी, पतंग की डोरी को अपनी चोंच से पकड़ा और धीरे धीरे नीचे ले आया। बच्चा खुश होकर हंस पड़ा। गांव वालों ने सफेदू को दिल वाला कबूतर का नाम दे दिया।